Good morning, students. Better. Again, I will be showing you MCQ on your screen, and you have to solve it. And after that, we will discuss. ठीक है? Don't waste your time. जितने MCQ आपको दिखाए जाएंगे, सारे solve करना. Just one second. ये करो. First six. Pick the option. Hurry up, everyone. Those who are present in the class, everyone, beta. So six MCQ, six, 2 minutes में हो जाने चाहिए. Do it and then raise your hand. Yes, students, do these six questions better quickly. And after doing these, just raise your hand. Done. Hurry up. Do it and then just raise your hand. Now, first question is, which graph is parallel to x-axis? Yes, Viren. Ma'am, y equals to 2. Y is equal to 2. Yes, beta. Look on the board. Again, yesterday also I explained the same thing. Today also I will explain once again. Question is, which graph is parallel to x-axis? So, you have made the coordinates x-axis, matlab this is the line parallel to x-axis. It means y ka koi point hai. General kya hota hai? Y is equal to a. Y ki koi bhi value hai. But humare question mein humme y ki value jo bhi given hai, that will be our option. I hope it is clear to everyone. जिसको बेटा कोई डाउट होगा वो बच्चे ने हैंड रेस करके पूछ लेना है. ठीक है. नेक्स्ट इज विच पॉइंट लाइज ऑन एक्स एक्सिस. यस प्रणय. मैम वो फर्स्ट क्वेश्चन में ए ऑप्शन कैसे प्लॉट करेंगे? ए वाले ऑप्शन. यस मैम. एक्स की कोई वैल्यू लेकर, मान लो x लिया 0, y 1, x 2 पे, y 3. मैम ऐसे तो भी फिर हो सकता है वो पैरेलल. y is equal to x plus 1, 0 पे 1, x 1 पे
y2, x2 पे y3, x3 पे y4, तो x0 पे y1, x1 पे y2, x2 पे y3, x3 पे y4, कहाँ है पैरेलल? पैरेलल थोड़ी है बेटे, अगर कोई लाइन x एक्सिस के पैरेलल है तो इसका मतलब उसकी इक्वेशन हमेशा ऐसी होगी, y is equal to a, a is any number, और अगर कोई लाइन y एक्सिस के पैरेलल है तो वो हमेशा ऐसी होगी, उसकी इक्वेशन x is equal to something, ये तो लाइन बन गई, it is not parallel to neither x एक्सिस nor y एक्सिस, fine? जो आपका वो क्वेश्चन आपने मुझे भेजा था वो भी मैं अभी डिस्कस करती हूँ, जस्ट लेट अस डू दीज एमसीक्यूज, लेट अस कंप्लीट दिस, फाइन बेटा, सो विच पॉइंट लाइज ऑन एक्स एक्सिस, यू ऑल नो द आंसर इज सी, जिसका वाई वाला कोऑर्डिनेट जीरो है, टू जीरो, दिस पॉइंट विल लाई ऑन द एक्स एक्सिस, ऑल दीज थिंग्स यू हैव टू रिमेम्बर, which point lies on y axis, answer is b, jiska x coordinate zero hai, I need you to raise the hands, which point lies to the right of y axis, anji tell me, which point lies to the right of y axis, plot karna padega, 0, 3 नहीं हो सकता, माइनस टू माइनस वन, इट लाइज इन द थर्ड क्वाड्रेंट, ये भी नहीं होगा, 3.5, आंसर इज सी, ये देखो 0.3 वाई एक्सिस पे लाई करेगा, अगर दोनों नेगेटिव है तो वो किस क्वाड्रेंट में लाई करती है, थर्ड क्वाड्रेंट में, राइट, so the correct option is 3.5, I hope you all are understanding, beta, I need you to raise the hand and answer me, but you all are in the class and nobody is raising the hand, what is this, aapka paper hai beta, aap hand raise karke answer bataiye mujhe, next, which line is parallel to y is equal to x minus 2? ये गलत है, इधर थ्री आएगा, लीव दिस क्वेश्चन, इसमें कुछ थोड़ा वो है, अगर आपके पास इक्वेशन आ जाए विच लाइन इज पैरेलल टू वाई इज इक्वल टू एक्स माइनस टू, तो क्या करेंगे हम इस लाइन के पैरेलल, इसको डबल करेंगे, टू वाई टू एक्स, तो यहाँ फोर आना चाहिए, मीन्स वी हैव मल्टीप्लाइड द होल इक्वेशन विद टू, प्लॉट करके थोड़ी देखेंगे कि चार इक्वेशंस है, चारों इक्वेशन में से बनाएंगे, फिर पहली इक्वेशन को प्लॉट करेंगे, दूसरी को नो, व्हाटएवर इक्वेशन इज गिवन टू यू, व्हाट वी हैव डन, वी अकॉर्डिंग टू द ऑप्शंस वी हैव मल्टीप्लाइड द होल इक्वेशन विद 2, 2y इज इक्वल टू 2x, माइनस 6 का ऑप्शन में लिख, तो क्वेश्चन में 3 होना चाहिए, वो क्वेश्चन इसलिए क्वेश्चन में गड़बड़ है, बट व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू मल्टीप्लाई द इक्वेशन, अगर 2 से मल्टीप्लाई करना है तो सबको 2 से, 3 को करना है तो सबको 3 से, ठीक है, आगे देखिए बेटा, which point lie on the left of y axis, left of y axis के obviously कौन सा आंसर है, उल्टा की,
बताओ क्या कर रहे हो बेटा आप लोग क्लास में. Which point lies on the left of y-axis? B. Yes. The answer is B. Minus 2, comma minus 4. It lies in the third quadrant, which is on the left-hand side of y-axis. So which point lies in fourth quadrant? ऐसे कोई भी question आ जाता है आ सकता है. A. A point. ना ना. Fourth quadrant. What is the answer? B is the answer. In the fourth quadrant, x negative होता है. एक मिनट. X quadrant में y. हाँ जी हाँ जी बोलो. मैम पॉइंट लेफ्ट y एक्सिस के लेफ्ट पे राइट पे लाइक कर रहे हैं उसका मतलब क्या है? बोर्ड पे देखो. ये y एक्सिस है. y एक्सिस का लेफ्ट मतलब या सेकंड क्वाड्रेंट या थर्ड. y एक्सिस का राइट साइड मतलब फर्स्ट या फोर्थ. आपको पॉइंट गिवन है, जैसे मान लो गिवन है 0, 3. ये कहाँ आएगा? x 0 y 3. यहाँ एक पॉइंट है 3, 5. x 3 एक पॉइंट यहाँ आ गया. आपने प्लॉट किया कोई भी चार पॉइंट्स में से एक यहाँ आ गया, एक यहाँ आ गया, एक मान लो यहाँ आ गया और एक यहाँ. विच पॉइंट इज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड? दिस वन. जो भी इसके कोऑर्डिनेट है. लेफ्ट साइड मींस इधर, चाहे इस क्वाड्रेंट में चाहे इस क्वाड्रेंट. अगर ये पूछा जाए लेफ्ट साइड अबव एक्स एक्सिस, विच पॉइंट लाइज ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ वाई एक्सिस एंड अबव एक्स एक्सिस, तो कौन सा क्वाड्रेंट देखेंगे? सिर्फ सेकंड वाला, सिर्फ सेकंड वाला. ऐसे ही राइट एक्स एक्सिस का बिलो मींस नीचे, ये दोनों में से कोई भी, और अबव मतलब ये दोनों में से कोई भी. ओके धीरेन. ओके मैम. ऑल राइट. सो देयर इज वन क्वेश्चन, इट वाज देयर इन योर टेस्ट. ये फिगर थे बेटा, ये 90 गिवन है आपको, ये भी 90 गिवन है आपको, और ये पूरा एंगल कितना गिवन है? 120. और ये दोनों साइड्स क्या है? इक्वल. एंड यू हैव टू फाइंड एंगल ईसीडी. ये एंगल आपने फाइंड करना था. सो लेट अस डिस्कस दिस क्वेश्चन. सी बेटा, इफ दीज टू साइड्स आर इक्वल देन ऑब्वियसली angle C is equal to angle D, means if this is X, this is also X. But अगर हम angle sum property लगाकर find नहीं कर सकते क्योंकि हमें इस triangle का ये वाला angle नहीं पता. हमें चाहिए ये X, हमें इस triangle का ये angle नहीं पता, तो क्या करेंगे? Yes, Viren. हाँ जी बेटा. मैम X plus 120 degrees को 180 equals to 180 को interior angles. मैम जो डी वाला एंगल है उस और 120 का एडिशन इक्वल्स टू 180. ये वाला मैम डी एंगल, डी एंगल, डी वाला एक्स. मैम एंगल डी वाला एक्स. अच्छा. और 120. हाँ ये भी सही है. और फिर 60 इक्वल्स टू एक्स एंड वो एंगल निकला. ये भी सही है. ये दोनों लाइंस की पैरेलल लाइंस की देखो बेटा, इसको दिस इज परपेंडिकुलर. This line is perpendicular to this line. This line is perpendicular to this line. Agar two lines, if two lines are perpendicular to the same line, then that lines are parallel to each other. ठीक है? मान लो ये line और ये line दोनों इस line के perpendicular हैं, तो आपस में ये दोनों lines क्या होंगी? Parallel. तो by applying the parallel line co-interior property, कि ये दो mute करो धीरे बेटा. ये दोनों parallel line है, ध्यान से देखो बेटा. तो ये इसको रख करते हैं. सो 120 प्लस एक्स इज 180 को इंटीरियर. ठीक है,
180 में से 120 माइनस करोगे एक्स कितना आ जाएगा 60, सो दिस इज आल्सो 60. सिंपल आंसर था. और मान लो ये क्लिक नहीं करता आपको तो एक और तरीका भी है. ये आपके पास एक कोऑर्डिनेटरल है, इस लाइन को भूल जाओ. 120 प्लस 90 प्लस 90, 180 प्लस 120, 300. ये कोऑर्डिनेटरल के चारों एंगल्स का सम कितना होता है 360. 360 में से हम 300 को माइनस करेंगे x कितना आ जाएगा 60. ये x 60 है तो ये ऑपोजिट साइड इक्वल है तो ये भी 60. दिस इज आल्सो वन ऑफ द मेथड. सो द करेक्ट आंसर इज 60. इज इट ओके प्रणय? फाइन. See, there is again the question which I have discussed just now, before this question, which point lies on above x-axis? Above x-axis mein matlab ya first quadrant ya second quadrant? So, kya option hoga? A option hoga. A option. Hai na? A option. फटाफट से आपको शीट मिलेगी, ऐसे क्वेश्चन आ जाए आप रफ में फटाफट से फ्री हैंड बनाओ कोऑर्डिनेट्स पॉइंट्स को, रफली प्लॉट करो, आपको पता चल जाएगा. ठीक है, सुनाओ ये करो. फाइंड एंगल बी ए सी. हरी अप, आई वॉन्ट दी आंसर. Let me see who does it fast. X equals 15. Ah, ऐसे नहीं. 15. 50 degree is the answer. ये 50 है, ये देखो. किसको नहीं समझ आया? Angle B equals to angle A. Yes. This is 2x plus 20, ये 50, ये 6, ये 5, ये 5. We have to find angle BAC, that is BAC. ये एंगल हमें फाइंड करना है. Everyone, ये 5 बेटा, ये 5, इसके सामने कौन सा एंगल है? ये वाला. इसके सामने कौन सा एंगल है? ये वाला. इस साइड के सामने ये एंगल और इस साइड के सामने ये एंगल. 2x plus 20 is equal to 50. Thank you, beta. Anyone else who has solved it? According to the given figure, the answer is 15 degree. ठीक है? Figure में मान लो अगर ये figure आती है और ये angle पूछा जाए. एक मिनट. बेटा x 15 आया है. धीरेन, हमसे क्या पूछा है? BAC. तो x को put करेंगे. 15 2 जा. सीधा put भी नहीं करना. This angle is equal. ये कुछ करने की जरूरत नहीं है. We have to find this angle clearly. This full angle is equal to this angle. So this BAC is 50. Right? एकदम से हमें क्लिक करता है, हमें लगता है x solve करें, x क्यों करना है? जो question में पूछा है सीधा वही answer है. But we are in the habit to solve the question. जैसे x 15 आ गया, फिर हम confused हो जाएंगे. जैसे अभी एकदम सोचना पड़ा है ना, तो बट ये इसके equal है तो सीधा answer 50. कुछ भी करने की जरूरत नहीं पड़ी. So the correct answer is 50.
ये देखो ये क्वेश्चन, सेकंड क्वेश्चन, व्हाट वी हैव टू फाइंड ए बी डी, करो ट्राई, ए बी डी। अब यहां कोई परपेंडिकुलर नहीं गिवन, बट मुझे लगता है 90 को यूज करना ही पड़ेगा। एक्सक्यूज मैम, मैम जो 50 है और सी है वो कॉरस्पॉन्डिंग हो सकता है? मैम मेरे हिसाब से 130 आ रहे हैं मैम। यस 50 और सी हाँ कॉरेस्पॉन्डिंग है, 1 कॉरेस्पॉन्डिंग 50 हो गया, फिर ये भी 50 हो गया, 130। हाँ ठीक है, देखें आंसर बिल्कुल ठीक है, यही यूज होना है इसमें। ये देखो बेटा एवरीवन, प्लीज लुक ऑन द स्क्रीन, आई एम पुटिंग द एरो, ये पैरेलल लाइन है बेटे, ये भी पैरेलल लाइन है, तो ये जो 50 डिग्री एंगल है ये इस एंगल के बराबर है, ये सी कॉरेस्पॉन्डिंग एंगल्स, इसको अगर अब कर दें हम, ठीक है, ये अगर कितना आ गया 50, दिस एंगल इज इक्वल टू दिस एंगल एज दीज टू साइड्स आर इक्वल, ये भी 50, तो लीनियर पेयर लगा के ये कितना आ गया 130। वेरी गुड धीरेन मैम, ये ऐसे भी हो सकता है ना, 50 के आगे वाला 130 और फिर ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, 50 के मैम आगे, मैम 180 माइनस 50। नहीं है ऐसे, ये लीनियर पे थोड़ी बनाता है बेटे, ये एंगल 130 नहीं होता। मैम आगे ये हाँ ये आ गया 130, फिर मैम फिर बी, मैम बी भी 130 ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल, इसके ऑल्टरनेट इंटीरियर ये थोड़ी है, इसके ऑल्टरनेट इंटीरियर तो ये पूरा है, ये ट्रांसवर्सल ये वाला एंगल इस अंदर वाले एंगल के, और बाहर वाले एंगल के ऑल्टरनेट है ये पूरा, वो तो तुक्के से अब तुम 130 लिख दो तो लिख दो, जब ये 130 आया बेटे, ठीक है, तो ये 130 इसके ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल हुआ हमारा, ये पैरेलल लाइन है 130 के ऑल्टरनेट कोई नहीं है, क्योंकि ऑल्टरनेट एंगल के को बनने के लिए जो एंगल है वो पूरा ट्रांसवर्सल को टच करना चाहिए, आपका 130 तो पैरेलल लाइन को टच कर रहा है, उधर से ट्रांसवर्सल को टच नहीं ना कर रहा है, इधर से बात समझ में आ रही है मेरी के नहीं मैम? एक्सक्यूज मैम, मैम जो 50 के साथ जो एंगल है 130 हो सकता है, उसके नीचे वाला 50 होके फिर सी 50 हो सकता है, फिर उसके बाद बी 50 होके 130 आ सकता है, बेटा इतना नहीं बस एक मेथड अपने ये हो सकता है, 130 आंसर है, कोई और तुम्हें मतलब जैसे अब इसने तो 130 आपने लिख दिया, कैसे लिखा वो डिपेंड करता है, अदरवाइज करेक्ट मेथड जो पहले था कि ये 50 सीधा आया, ये 50 तो ये 130, और किसी तक भी पहुंचना है वो करेक्ट होना चाहिए, ये अल्टरनेट वाला जो भी बोला वो नहीं लग रहा है यहाँ पर, ऐसे तो और भी तरीके होते हैं कई बार एक फिगर पे आंसर निकलने के लिए, अभी मैंने आपको ये समझा दिया है, आप इस मान लो अगर सेम आता है तो इसका आंसर इस तरह से निकलेगा, ये कॉरेस्पॉन्डिंग ये इक्वल ये लीनियर, अब वी आर नॉट हेयर टू
फाइंड द डिफरेंट वेज, क्या करना है आगे चलो, ये छोड़ दो, ये अभी डिस्कस किया था। ये एंगल ऑपोजिट टू इक्वल साइड्स आर इक्वल एंड साइड्स ऑपोजिट टू इक्वल एंगल्स आर इक्वल, इस पे इसके बेस पे क्वेश्चन आना ही है। ये देखो ए सी डी करो फाइंड, बोलो आया आंसर बेटा किसी का? मैम 40 डिग्री आंसर है। यस कैन यू टेल मी हाउ? मैम पहले हम ए एबीडी ट्रायंगल लेंगे, वहां पे एंगल ए उसका हाफ और एंगल बी इक्वल है तो वो 50-50 आ जाएगा, और एडी भी एंगल 100 आ जाएगा, और एडी सी एंगल वहीं लीनियर पेयर से 80 आ जाएगा, और एंगल ए और एंगल सी जो इक्वल है वो 80 होंगे तो 40-40 आ जाएंगे। लुक ऑन द बोर्ड एवरीवन, ये देखो बेटा वी हैव टू फाइंड एंगल ए सी डी, ए सी डी ये हमने फाइंड करना है, बाकी तो सॉल्व करने के अलग मेथड भी होते हैं, बट जैसे एकदम से माइंड में जो क्लिक होता है वो आई एम डिस्कसिंग विद यू। ये बेटा जैसे 50 आ गया, ये साइड के ऑपोजिट ये एंगल, ये साइड के ऑपोजिट ये एंगल, ये 50 तो हमारा ये भी 50, ठीक है। उसके बाद एंगल सम प्रॉपर्टी से हमने ये निकाल लिया, ये आ गया 80, 50 प्लस 50 100, 180 में से 100 माइनस करेंगे 80, ये आया हमारा 100, ठीक है। इसके ऑपोजिट कौन सी साइड है एंगल, सॉरी इस साइड के ऑपोजिट एंगल है ये वाला, और इस साइड के ऑपोजिट एंगल है ये वाला, इसको मान लेते हैं x, x plus x plus 100 is 180, 2x is 80, तो हमने ये एंगल फाइंड करना है, ये आ गया मेरा 40, ये 50 तो ये 50, एंगल सम प्रॉपर्टी से ये 80, फटाफट से करना ओरली, हमने कौन सा सॉल्व करके दिखाना है। अब ये 80 आ गया, ये 100, ये 100 आ गया तो इन दोनों का सम क्या है 80, 180 माइनस 100 80, तो दोनों इक्वल है, हाफ हो जाएगा तो x is, राइट। सो बेटा दिस वाज द लास्ट ऑनलाइन क्लास बिफोर आवर एग्जाम्स, एवरीवन बच्चे दिस इज माय एडवाइस, प्लीज जस्ट व्हेन यू विल बी प्रिपेयरिंग फॉर योर एग्जाम जस्ट गो थ्रू द एनसीईआरटी क्वेश्चंस एज वेल, ठीक है। पढ़ना शुरू कर दो फटाफट से, एनसीईआरटी के क्वेश्चंस करो, फिर किसी और बुक में से एमसीक्यू करो जो मैंने करवाए हैं, अगर आपने वो प्रॉपरली नोट किए हैं उसको रिवाइज करो, नेट के क्वेश्चन, ऑलवेज रीड द क्वेश्चन केयरफुली व्हाट इज आस्क्ड, ध्यान से ऑप्शन को टिक करना है, ऑल द वेरी बेस्ट, फाइन, एनी डाउट, सो गुड लक टू ऑल बेटे, टेक केयर।